क्या हुआ? बताओ क्या हुआ? स्वागत है दोस्तों आपका हमारे न्यू ब्लॉग में। आप सब कैसे हो? हम भी एकदम मस्त है। और मैं और मेरे आर्यन कर रहे हैं ब्लॉग की स्टार्टिंग दोपहर के 1 बजे से 1:04। वो तो घड़ी ख़राब है, उसे इग्नोर करना। और यहाँ पे मेरे बेबी स्कूल से भी आ गया है और अब कर रहा है यहाँ पे मस्ती। और हमने अभी खाना नहीं बनाया, लंच रोटी बनानी है। ये तो बोला मेरे पराठे बनाओ, मैं रोटी बनाऊंगी। और मेरा बेबी कर रहा है वे मस्ती तो क्या कर रहा है, कार्टून देख रहा है, उसका डेली का ही काम है। पर एक गाड़ी लाया है मेरे लिए दुकान में से और गाड़ी के साथ खेल रहा है। और बाकी सारा काम तो हो गया है। और मैं और मेरा आर्यन कार्टून देख रहे थे। मैंने काम वाम करके और इसे स्कूल से लेने गई थी। उसके बाद अब लंच बना रही हूँ आर्यन और अपने लिए। आर्यन के पापा तो चले गए ड्यूटी, सुबह चले जाते हैं वो 8:30 बजे। और आर्यन भी 8 बजे चला जाता है स्कूल। और 1 बजे आ गए वो शाम को, इसके पापा शाम को आएंगे। और ये देख रहा था यहाँ पे लैपटॉप में, देख रहा था ये कुछ कार्टून देख रहा था। इसकी वजह से लैपटॉप बन के इसने बोला मम्मी टीवी चलाओ, इसने टीवी चला दी। अब देखो दोस्तों, यहाँ ठंडियों के टाइम पे कितना अंधेरा रहता है। देखो 24 घंटा हमने टू बल्ब जला रखे हैं। देखो बल्ब भी जला रखे हैं और इसने लड़ी भी जला रखी थी। लड़ी क्यों हुए थे बंद? क्योंकि मैंने बंद कर दी। कहाँ किए बंद? ऑन है, बटन ऑन है, बोला बंद। देखो अभी तो देखो मतलब उजाला हो रखा है, अभी काफ़ी उजाला हो रखा है बाहर, क्योंकि अभी 1 बज रखे हैं, 1 डेढ़ बज रखे हैं। देखो हमारे वहाँ पे देखो कबूतर, पता है इस वाले खाने में यहाँ पे उनके बच्चे भी हैं। वहाँ बहुत गंदगी हो रखी है। देखो यहाँ पे कबूतर उड़ गया, कहाँ गया? ओ देखो वहाँ बैठ गया, उनके उसमें बैठ रखे हैं। देखो यहीं रहते हैं, इस तरह के यहाँ भी रहते हैं कबूतर। और भाई बोलो कुछ। हेलो भाई। ये लड़का नाक से गोली मार रहा है। क्या हुआ? बताओ क्या हुआ? अरे इसको आ रही है उमा की याद। और ये कर बेटा, उमा की याद आ रही है तेरे को? मैं तो बस कार्टून देख रहा था। ओके। उसके बाद आगे क्या बनना है दोस्तों, सफाई भी हो गई। ये कपड़े मैंने कल धोए थे और ये सूखे नहीं है क्योंकि मैंने मशीन में नहीं धोए थे, हाथ से धोए थे। और मतलब मशीन मेरी चौड़े भी नहीं थे, हाथ से धोए थे। हम ऐसे डाल दिए थे उन, तो अभी तक सूख नहीं रखे हैं कल के धुले हुए कपड़े। और देखो फिर आ गया, देखो वहाँ कबूतर। और देखो और उससे उनको मैं भगाती भी हूँ, फिर भी आ जाते हैं बहुत सारे आदमी। देखो पेट तोड़ दिया। उन्होंने इतनी गंदगी फैला रखी है ना वहाँ पे, इस तरफ भी गंदगी फैला रखी है उन्होंने। बाकी तो काम हमारा पूरा हो ही गया है। आइए देखो इसके उल्टे काम। आप सोच रहे होगे कि इसके गले में क्या बांध रखा है। आयरन के गले में मोटा मोटा, क्योंकि ना इसे खांसी हो रखी थी। इधर बता दी मैं, इधर बेबी कम, इसको हो रखी थी खांसी। और इसको हटाना, उल्टे काम रहते हैं। इसको हो रखी थी खांसी, तो हम गांव में बोलते हैं कि अजवाइन होता है ना, जो अजवाइन ये कपड़े में जो पकोड़े में डालते हैं, अजवाइन होता है, जो उसे भूज के तवे में भूज के और इसके गले में डाल रखा है हमने। तो जो इसकी खुशबू आती है ना, तो इसके मुंह के नोज के अंदर जाती है। इसकी वजह से छोटे बच्चों को, मतलब छोटे बच्चों के बांधना चाहिए ये अजवाइन कपड़े पे भूज करके गले में। तो इससे मतलब बच्चों को खांसी उसी से थोड़ी बहुत सही हो जाती है, आराम मिलता है। इसलिए हमने अपने आयरन के गले में भी बांध रखा है। इससे भी उसे काफ़ी आराम है।
इतनी खांसी नहीं है मुझे, पहले बहुत ज़्यादा खांसी हो रखी थी। और अब मैं बताती हूँ, ये वाला रूम तो मेरे बेबी ने ऐसे कर दिया। देखो क्या उल्टे काम, देखो कुर्सी गले में डाल रखी है और उल्टे काम कर रहा है ये। इस वाले कमरे में सही हो रखा है वैसे, अभी तो सब कुछ सही है। यहाँ भी देखो पूरा वैसे ही हो रखा है यार। सामान ज़्यादा हो गया, कमरे हमारे फिर भी 2 कमरे ले रखे हैं और फिर भी सामान बहुत ज़्यादा है, रखने की जगह नहीं है बिल्कुल। एक तो रूम है ना, तो इनमें बिल्कुल भी स्लिप नहीं है। एक देखो उस वाले रूम में तो है नहीं, इसमें तो एक है भी। तो देखो इसमें भी हमने पूरे सामान भर रखा है। एक खाट हमारा यहाँ है और दो खाट उस वाले रूम में। और इस तरह मेरा मंदिर है। अभी मैं पूजा करती हूँ तो वो गिरा दिन तब इसको भी सही से रखूँगी। अभी तो वैसे ही फ़िलहाल। इस तरफ इस कोने में फ्रीज रखा है, इस तरफ हमने इन्वर्टर रखा है और बाकी जो सामान है। हर जा सोना, ये देखो इसके उल्टे काम। इस तरफ देखो कितना अंधेरा हो रखा है। देखो और यहाँ देखो ये भी इतना टाइम हो रखा है, कम ही टाइम हो रखा है, फिर भी उजाला लाइट जलाने की ज़रूरत है। गर्मी के टाइम पे तो सही है, ठंडी के टाइम पे बेकार है। और अब मैं आ चुकी हूँ किचन में। मैं किचन में बना रही हूँ अपने आर्यन के लिए रोटी। हम बनाएंगे रोटी। आर्यन तो बोला मेरे पराठे बना, अब मेरे रोटी बनाएंगे, इसके लिए पराठे बनाओगे। इतनी चाय खानी आज मैंने सब्जी नहीं बनाई सुबह। अब मैं बनाई अंडों की भुजिया। जा रही हूँ रोटी बनाने और तो मैं अब बनाऊंगी थोड़ी देर पढ़ाई करूँगा। खाते हैं गाना आर्यन को। इस तो बिल्कुल भी पढ़ाई करने का मन नहीं है, पर मैं ज़बरदस्ती पढ़ाती हूँ। लगता है मुझे नहीं पढ़ना, पर मैं इसे पढ़ाती हूँ। दोस्तों इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए टाटा।